নেপাল থেকে ফিরছেন ভারতীয় নাগরিকরা সহযোগিতায় স্থানীয় প্রশাসন অশান্ত পরিস্থিতির জেরে নেপাল থেকে প্রচুর ভারতীয় নাগরিক সীমান্ত পথ ধরে দেশে ফিরছেন সীমান্ত দিয়ে প্রত্যাবর্তনকারীদের যাতে কোনো অসুবিধে না হয় তার জন্য বিশেষ ব্যবস্থা নেওয়া হয়েছে বলে জানিয়েছেন দার্জিলিং জেলা পুলিশ সুপার তিনি আরও জানান সীমান্ত এলাকায় পর্যাপ্ত পুলিশ মোতায়েন রয়েছে প্রত্যেক ভারতীয় নাগরিকের নিরাপদ প্রত্যাবর্তনের জন্য প্রশাসন সতর্ক নজর রাখছে प्रोजोनी, प्रोजोनी जो, इंडिया में जो पीस था अभी भी एकदम का वैसे ही पीस है एंड हम बस एक यहां विजिलेंस रखे हुए हैं नाका पे और बाकी जो चेकिंग कर रहे हैं पुलिस का हम लोग ताकि कुछ भी अनसोशल एलिमेंट जो नेपाल साइड से इंडिया में आने की कोशिश करेंगे ताकि हम उनको रोक पाए बाकी इसके अलावा हम लोग एक पुलिस असिस्टेंट बूथ चालू कर रहे हैं वेस्ट बंगाल पुलिस के द्वारा जो लोग वहाँ पे हमारे फंसे हुए हैं आ, नेपाल साइड में वो अगर आ रहे हैं उनको जो असिस्टेंस चाहिए थोड़ा बहुत मतलब काफ़ी दिन से फंसे हुए हैं एक एक पैनिक सिचुएशन भी होता है उनके मन में तो हम लोग एक असिस्ट करके उनको डेफिनेटली सांत्वना देंगे एंड जो कुछ सर्विस दे सकते हैं हम लोग वो थोड़े दिन पुलिस स्टेशन बूथ चालू करने वाले हम लोग यहाँ पे जाने आने का व्यवस्था तो लोकल टैक्सीज एंड लोकल तो अप्लाई कर ही देख रहा हूँ मैं यहाँ पे तो जो भी इंडियंस आ रहे हैं आई कैन सी दैट यहाँ पे लोकल टैक्सीज एंड ऑटो एंड टोटो हैं तो उनका अवेल करके वो मूव कर रहे हैं वो लोग तो नेपाल से लोग आ रहे हैं हमारे जो जो वहाँ पे कुछ लोग फंसे हुए हैं इंडियन साइड के जो लोग हैं वो कुछ लेबरर्स हैं कुछ मेडिकल पर्पस के लिए गए हुए थे कुछ टूरिज्म के लिए गए हुए थे ऐसे कुछ लोग हैं जो वहाँ से आना चाह रहे हैं तो हम लोग उनको आने दे रहे हैं एंड बट एक ड्यू वेरीफिकेशन कर ले रहे हैं कि कोई अनसोशल एलिमेंट ना आ जाए उनके गाइज में नेपाल के कुछ कुछ रेजिडेंट जिनको बहुत मेडिकल इमरजेंसी है ऐसा कुछ है उनको डिसीजन uh, लेकर के जो हमारे एस जो सब यूनिट है वो डिसाइड करके भेज छोड़ रहे हैं हमारे पास वैसा कोई फिगर नहीं है क्योंकि हम लोगों ने एक हेल्पलाइन नंबर चालू किया है कल रात में ऑनरेबल सी वेस्ट बंगाल के डायरेक्शन में एंड उस हेल्पलाइन नंबर में हमें कम से कम कॉल्स जो फंसे हुए हैं लोग नॉट ओनली इन नेबरिंग झापा डिस्ट्रिक्ट इवन इन रिमोट पार्ट ऑफ नेपाल जो बाकी विराटनगर पोखरा काठमांडू जगह हुआ वहाँ पर कुछ लोग फंसे हुए अराउंड तीस से चालीस कॉल हमारे पास धीरे आ रहा है रात में लेट नाइट चालू किया हम लोगों ने एंड वी हैव बीन प्रोवाइडिंग देम असिस्टेंस एंड उनको जो भी जरूरत है उनका हम देखभाल कर रहे हैं तापस थोकदार नेपाल परिस्थिति एवं खराब है भाई जाए कि मैंने सब महंगा हो गई तो गैस टैस ना कि बोलबो आर খাওয়া দাওয়ার হ্যাঁ অসুবিধাই আছে যা ছিল বাড়িতে খাইছি দুই দিন ভরে আর এখন কিনা গেলে সব মাঙাই না গ্যাস নাই এখন নাই আর নাই আগের হ্যাঁ এখন আছে আমাদের পরিবারে আছে দুটা পরিবার আছে আরও কেউ কেউ আছে ইন্ডেন হ্যাঁ ভয়ে আর কি মানে আমাদের পরিবার ওখানে বাবা মা বাবা বাড়িতে আছে ভয় তো আছেই একটু যখন যেখানে আগুন থাকে আর ভয় তো থাকবে না হ্যাঁ ভয় আছে হ্যাঁ মেয়েকে কেলে আসলাম এটা আমার মেয়ে আছে আরও আছে লোক বলতে পারছি না এখন আমাদের পরিবারে দু তিনজন আছে আরও না কোনো আমাদের প্রতি কোনো সমস্যা নাই কালকের পর্যন্ত তো আজকে ঠিকই আছে আজকে তো অত ওই নাই কিছু নয় পর্যন্ত ঠিকই যে জ্বলায় জলাই ছিল ঘর টর হ্যাঁ আগুন জ্বালাচ্ছিলো যে বিরোধী পার্টিগুলো বিরোধী আর কি আর অত এপারে আসতে কেউ না আমি একা আসছি না না কাকুর থেকে আমি কাঠিয়া ডিস্ট্রিক্টে যাব